हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज दिनांक 27 अगस्त। आज मॉर्निंग में मुझे एक वीडियो रिसीव हुआ जो कि हमारी अलवर टीम की तरफ से एक बहुत ही शानदार रिजल्ट लिया गया है मात्र 15 दिनों में। अलवर में तिजारा फाटक एक आंटी जी है, सुनीता आंटी जी, उन्होंने वीडियो बना के भेजा है। हेलो हाय व्यूअर्स, गुड मॉर्निंग। मैं इतनी परेशान थी अपनी बीमारी से, इतना ज़्यादा, बहुत ज़बरदस्त मेरे पैरों में दर्द रहता, घुटने में, मेरे को चलने फिरने में दिक्कत हो रही थी। मतलब मेरे पैर में ऐसी आवाज़ आती, चढ़ चढ़ की सी आवाज़ आती थी इसके अंदर। और मेरे को उठने बैठने में, झाड़ू पोछा करने में बड़ी दिक्कत आती थी। बार बार बहुत ज़बरदस्त परेशान थी मैं। और मेरे को शुगर से, बीपी से भी परेशान थी मैं। फिर मेरे को एक अपने मिलने वाले बच्चा है, टेलको चौराहे पे, प्रदीप है, उसने मेरे को बताया, आंटी आप कैसे हो, बार बार फ़ोन करता, पूछता आंटी आप कैसे हो कैसे हो। तो मैं कहती बेटा मेरे पैर में दर्द हो रहा है, मेरे बीपी शुगर से परेशान हो रही हूँ मैं। तो फिर वो मेरे से एक दिन बोला, आंटी आपको मैं एक दवाई देता हूँ, आप उसको इस्तेमाल करके देखिए। फिर मैं इतनी मेडिसिन खा रही हूँ इधर से ला करके, डॉक्टर साहब से लेकर के, फिर मेरे को उससे मतलब फ़ायदा नहीं। तो तेरी वाली दवाई से क्या फ़ायदा होगा? बोले नहीं आंटी आप मेरे पर विश्वास करो, एक बार आप इसका इस्तेमाल करके देखिए। चलो मैंने कहा ठीक है, तो कह रहा है तो मैं लेके देखती हूँ एक बार दवाई को। उसने मेरे को बेनिफिट नाम से एक दवाई है, वो मेडिसिन है, वो दे के गया था मुझको बेनिफिट नाम से। मैंने इसको इस्तेमाल किया। उसको इस्तेमाल करने के बाद मुझे 15 दिन हुए, 10 तारीख से मैं इसको यूज़ में ले रही हूँ और आज 26 तारीख हुई है। मुझे इसको इतना आराम मिला है कि मैं उम्मीद नहीं थी कि मुझे ये मेरे को फ़ायदा देगी ये दवाई। तो मैं आप सभी से ये कहती हूँ कि एक बार इसका इस्तेमाल करके देखिए और फिर विश्वास करना इस चीज़ के ऊपर।